ओम साइराम हरहर महादेव आज का रातरी संदेज इनसान को हर हालात में प्रसन रहना चाहिए आपके चेहरे की मुस्कुराट बनी रहनी चाहिए क्योंकि आपके दुख या परेशान होने से आपकी परेशानी कम नहीं हो जाती क्योंकि जब भी कोई परिशानी जनम लेती है उसके साथ ही उसका हल भी जनम लेता है लेकिन हमारा दिमाग उसे सोच सोच कर इतनी बड़ी बना देता है कि हम उसी की चिन्ता में दिन रात दुखी रहते हैं जितनी चिंता आप उस दुख की उस परिशानी की करते हैं उतना ही समय आप प्रभु के चिंतन में लगाईए तो आपकी चिंता मिट जाएगी और आपको आपकी हर समस्या का हल सरूर मिलेगा इंसान का प्रसन रहना बहुत आवश्यक है अगर आप जीवन भर खुश रहना चाहते हैं तो उम्मीद खुद से कीजिए ना की दूसरों से जब तक आप डरते रहेंगे तो आपके जीवन के फैसले हमेशा लोग लेते रहेंगे इसलिए खुद पर विश्वास रखिए कैसे भी हालात हों डटकर खड़े रहें क्योंकि अगर आप हर हालात का सामना करना सीख जाते हैं तो जीवन में आपकी कभी हार नहीं होगी दुख और परिशानिया उसी इंसान के हिस्से में आती हैं जो उन्हें सहने योग्या होता है जो उनसे बहतर तरीके से लड़ना जानता है इसलिए भगवान अपने उसी भक्त की प्रिक्षा लेते हैं जिससे वो सबसे जादा प्रेम करते हैं आप बहुत भागयशाली हैं अगर आपके जीवन में कठोर वे कठिन समय आया है क्योंकि भगवान आपको बहुत ससकत और मजबूत बनाना चाहते हैं कभी कभी इनसान का अकेला होना और अकेला रोना उसे इतना मजबूत बना देता है कि दुनिया की कोई ताकत फिर उसे तोड़ नहीं सकती इसलिए खुद पर विश्वास रखे हमें दुख कब होता है जब हम दूसरों से अपेक्षा करते हैं और जब हमारी इच्छा पूरी नहीं होती तब हमें दुख होता है क्योंकि कभी कभी हम गलत लोगों से आशा लगा बैठते हैं जो भी मांगना है अपनी बाबा से मांगी क्योंकि वो कभी आपको निरास नहीं करेंगे भले ही देने में कुछ देर लग जाए लेकिन वो आपको वही देंगे जो आपके लिए बहतर है इसलिए खुद पर विश्वास रखें मेहनत करते रहें जीवन में काम्याभी उसे जरूर मिलती है क्योंकि काम्याभी पाना इतना आसान नहीं है बहुत मुश्किलों से गुजरना पड़ता है सूरज की तरह चमकना है तो अगनी की तपिश को जहलना होगा क्योंकि अक्सर जो पोधे छाया में पलते हैं जिनकी परवरिश छाया में होती है वो अक्सर मुर्जा जाते हैं इसलिए जितना तपोगे उतना जादा निखरोगे इसलिए मेहनत करते रहो बहुत जल्द आपके धैर्या का फल आपको जरूर मिलेगा सदा खुश रहें, सदा जबते रहें ओम साई राम, हर हर महादेव, शुब रात्तरी मेरे बच्चो